अस्सलामु अलैकुम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक ताला के लिए और सलातो सलाम हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो का मौज़ू है फेफड़ों के मुतालिक। वो ख़वातीन या वो मर्द हज़रात या वो बूढ़े जिनके फेफड़े ख़राब होने की वजह से बहुत ज़्यादा खांसी रहती है, क्योंकि अगर फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाए, लंग्स इन्फेक्शन हो जाए तो बहुत ज़्यादा कफ खांसी का मसला बन जाता है, चाहे वो म्यूकस वाली हो चाहे वो म्यूकस के बगैर हो। तो आज आपके साथ ज़बरदस्त रेमेडी शेयर करूंगी जो आपके लंग्स को, फेफड़ों को क्लीन बनाएगी, डिटॉक्सिफाई करेगी। ये ऐसा ज़बरदस्त डिटॉक्सिफिकेशन ड्रिंक है, टॉक्सिफिकेशन रेमेडी है जो आपके लंग्स को बिल्कुल क्लीन बनाएगी, जहरीले मादों से पाक करेगी और जिससे आपकी खांसी का मसला भी ठीक हो जाएगा। तो इसको तवज्जो से सुनिएगा, बनाइएगा, यूज़ कीजिएगा और इंशाअल्लाह शिफा भी होगी। फ़ायदा उठाइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फ़ायदा पहुँचाइएगा। तो फेफड़ों की सफाई के लिए जो आपको ड्रिंक बनाना है उसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए तकरीबन 1.5 कप पानी। एक पैन में 1.5 कप पानी लें, इसमें आप मिलाओ तकरीबन 3 बे लीव्स, तेज़पात। बिरयानी वगैरह में और भी बहुत सारी चीज़ों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। बे लीव्स, तेज़पात बहुत फ़ायदेमंद होते हैं, ये फेफड़ों की सफाई करते हैं, ये जिस्मानी हेल्थ के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। आपने 3 बे लीव्स लेकर आपने तकरीबन 1.5 कप पानी में मिलाने हैं। हल्की आंच पर उसको पकाएं, इतना पकाएं कि पानी 1.5 कप से 1 कप रह जाए। और इसके साथ आपने बे लीव्स जब पकाओगे ना पानी में, तो इसके साथ आपने अदरक का तकरीबन 1.5 इंच का अदरक का टुकड़ा इसमें काट कर मिलाना है। ताज़ा फ्रेश अदरक ले लीजिएगा, छोटे छोटे पीसीस में काट कर या उसको थोड़ा सा कूट कर इसमें मिला दीजिए। हल्की आंच पर पकाइए ताकि बे लीव्स का और अदरक का सारा असर पानी में निकल आए। उसके बाद पानी को छान लीजिए। छानने के बाद थोड़ा सा जब ये नीम गर्म रह जाए तो इसमें आप मिलाओ लीमू, आधा लीमू का रस और साथ में मिलाओ हनी, शहद, हस्ब ज़रूरत शहद मिला लो मिठास के लिए। लेकिन जो डायबिटिक पेशेंट है वो शहद ना मिलाएं। इसको आप दिन में 2 मरतबा पी सकते हैं। 1 कप कहवा है तो आधा आधा करके भी पी सकते हैं और ज़्यादा मसला है तो दिन में 2 बार आप 1-1 कप भी पी सकते हैं। ये वो ज़बरदस्त कहवा है, ड्रिंक है, डिटॉक्सिफाई करेगा आपके लंग्स को। इसके साथ सिरप भी मैं आपको बताती चलूँ कि आप फेफड़ों की सफाई के लिए, खांसी से बचने के लिए जो सिरप यूज़ करते हैं तो ये सिरप बनाइए। 1 से 1.5 कप लें पानी, उसमें 8 बे लीव्स, तेज़पत्ता मिलाइए। हल्की आंच पर अच्छी तरह पकाओ। पकाने के बाद उसको छान लो जब पानी 1 कप या आधा कप रह जाए। उसके बाद इसमें 6 से 7 चम्मच मिलाओ शहद हनी के, अच्छी तरह मिक्स करें। मिक्स करने के बाद उसमें 1 लीमू का रस निचोड़ दीजिए। अब इस पानी को, लिक्विड को, सिरप को आप तकरीबन 1 हफ़्ते के लिए स्टोर करके रख सकते हो। इसको आप दिन में सुबह दोपहर शाम 1-1 चम्मच या सुबह शाम 1 इसका चम्मच इस्तेमाल करें। और बच्चे हैं तो उसे थोड़ा थोड़ा सुबह दोपहर शाम आप चम्मच का चौथा हिस्सा दे सकते हैं। इंशाल्लाह खांसी में भी फ़ायदा होगा, आपके फेफड़े भी साफ़ होंगे और जितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हुई इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है, यूज़ कीजिए और अपने एक्सपीरियंस को हमारे साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं, पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को विज़िट कीजिए और पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ दिए गए बेल आइकन को दबा दीजिएगा। इससे आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और सदका जारिया समझते हुए वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। अपना ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफिज़।